गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स। अपना पार्सल आया अभी ब्लॉगिंग चैनल चालू करने के लिए। हमने एक माइक मंगवाया है, वो है बोया M1 का 20 फीट लंबा केबल है। तो उसकी हम अनबॉक्सिंग करेंगे अभी। तो उसकी अनबॉक्सिंग करने के लिए हमको ये खोलना पड़ेगा। निकालो अप्पा, अप्पा के हाथ से ही निकालेंगे अभी माइक अपना। ये है अपना बोया का 20 फीट लंबा केबल है इसका, जो कि अपने मोबाइल में अटैच करके हम यूज़ कर सकेंगे। यह है बोया का माइक्रोफोन M1 बोल के है। इसकी ऑडियो क्वालिटी बहुत अच्छी है। बहुत ही अच्छी तरह से पैकिंग किया है ये। अगर किधर ट्रैवलिंग में भी लेकर जाओगे तो भी मतलब बारिश का वगैरह कोई दिक्कत नहीं रहेगा इसके अंदर। तो ये है अपना केबल, ये माइक है। ये कैमरा ऑफ और स्मार्टफोन के लिए अच्छी क्वालिटी का है ये माइक। ये है इसका 20 फीट लंबा केबल, जो कि हम किधर भी आते जाते टाइम पे थोड़ा सा लूज़ भी रहेगा तो भी चलेगा। और इसके अंदर है ईयरबड्स। तो इसकी ऑडियो क्वालिटी हम अपने नेक्स्ट वीडियो में हम यही यूज़ करके अभी चालू करेंगे। इसका प्राइस पड़ा है अपने को ये शायद 1700-1800 तक का है इसका। मैं डिस्क्रिप्शन में इसका टोटली लिंक डाल दूंगा। मैंने अमेज़ॉन से खरीद किया है ये, तो वो हिसाब से आप चेक करो डिस्क्रिप्शन में। थैंक यू वेरी मच एंड सपोर्ट टू फॉर माय न्यू वीडियो चैनल। थैंक यू।